तो एक सुबह सुबह बुटीक पड़ गई बाइक ठीक करवाने जी। बाइक ठीक करवाने के लिए हम पहुंचे। आज वेडनेसडे था, मैकेनिक फ्री था, कोई रश नहीं था इतना ज़्यादा। बाइक का काम स्टार्ट हो गया। काफ़ी ज़्यादा खर्चा निकल आया उसमें, उसकी चेन स्प्रॉकेट का और उसके अलावा ब्रेक शू और चीज़ें डलवाते डलवाते जाना। जिस जिस तरह काम बढ़ता जा रहा था मेरा दिल ज़्यादा तेज बढ़ता जा रहा था कि यार ये क्या बनेगा मेरे साथ। लें जी एंड मेरे तभी तक नहीं जी, काम तो भाई ने बड़ा ज़बरदस्त किया था, बड़ी सफाई के साथ भाई लगे हुए थे। लेकिन जो एंड पे मेरे साथ हादसा पेश आया ना, तो वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। उसने बड़ा परेशान किया है, अभी आपके सामने आ गए थे। 3, 2, 1, jump!